हेलो गाइस, वेलकम टू डे 3 ऑफ सपनों की लड़ाई। सुबह उठ के हम मेट्रो पकड़ के अपने फ्रेंड के साथ गए थे फ्लैट देखने, क्योंकि हम चेंज कर रहे हैं। फिर फ्लैट देख के फाइनल करके फिर हम लोग ने लंच किया। लंच करने के बाद फिर हम मेट्रो पकड़ के एक फ्रेंड के पास आए, क्योंकि आकाश को शॉपिंग करनी थी। तो हम लोग करोल बाग आए। करोल बाग से हमने लिए कुछ कपड़े लेने के बाद फिर हम पहुँच चुके हैं MKT। हमने खाई MKT में झोल मोमोज और फिर ड्रमस्टिक। और ऐसा हो नहीं सकता ड्रमस्टिक मैं रिपीट ना कराऊँ, फिर हमने ड्रमस्टिक रिपीट कराई। फिर हम लोग MKT में ही शॉपिंग की, जूते लिए, फिर वापस मेट्रो लिया और घर आ गए।